तो हाय गाइस, आपका एक और बार स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फूडी की एक और न्यू वीडियो में। तो गाइस इसमें हम करने वाले एक और धमाकेदार ईटिंग चैलेंज। गाइस इसमें होने वाला मालपुए ईटिंग चैलेंज। ये आप देख सकते हो कितने सारे मालपुए हैं इधर, देखो गाइस। तो गाइस ये मुझे कंप्लीट करना है 6 मिनट के अंदर, तो वीडियो में बने रहिए। ये बहुत मजेदार ईटिंग चैलेंज है। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस चैलेंज को करते हैं स्टार्ट। 3, 2, 1 स्टार्ट।
तो गाइस हमने 6 मिनट के अंदर कंप्लीट कर लिया।